आपको राज्यसभा लिए चलते हैं, जहां कार्रवाई शुरू हो गई है और आज जम्मू कश्मीर पर अमित शाह वजीर दाखला जवाब देने वाले हैं। बिहाफ ऑफ माय कलीग अनुराग ठाकुर, आई राइज टुडे ऑन द पेपर्स मेंशन्ड अगेंस्ट माय नेम इंसिडेंट नंबर 3 इन टुडेस लिस्ट ऑफ बिजनेस। रिपोर्ट्स ऑफ द पार्टिसिपेशन ऑफ इंडियन पार्लियामेंट्री डेलीगेशन एट इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस, सेक्रेटरी जनरल टुडे। विद योर काइंड परमिशन आई राइज टू ले ऑन द टेबल a copy each in English and Hindi of the reports on the participation of the Indian parliamentary delegations at the 134th to 140th statutory assemblies of the Inter-Parliamentary Union. Message from Lok Sabha, Secretary General. Sir, with your kind permission, I rise to report that the Lok Sabha at its sitting held on the 2nd of August 2019 passed the Dam Safety Bill 2019. I lay a copy of the bill on the table. Honorable members, I have an announcement to make. I have to inform members that I have received letters dated 2nd and 5th of August 2019 from Shrivendra Singh Nagar, Sri Sanjay Seth, members representing the state of Uttar Pradesh, and Sri Bhonesh Karita, member representing the state of Assam, respectively resigning their seats in the Rajya Sabha. I have accepted the resignation with immediate effect from the 2nd and 5th of August 2019 after having met the members personally, inquiring from them and verifying their handwriting and then asking them whether they have any rethinking. They confirmed that they are doing it voluntarily, genuine, and they wanted it to be immediately accepted. Hence, I have accepted the resignation of the three and asked the secretary to three members. So, honorable members, I have to please Shanti. I have to inform members that Business Advisory Committee in its meeting held on 2nd August 2019 has allotted time for government legislative business consideration passing of the Jammu Kashmir Reservation Second Amendment Bill after its introduction 2 hours, consideration passing of the following bills after their passage by Lok Sabha: Dam Safety Bill 2019 to 2 hours, Chit Funds Amendment Bill 2019, 2 hours, Supreme Court Number of Judges Amendment Bill, 3 hours. Statement of the Minister correcting the answer, Srimati Nirmala Sitharaman to lay. I rise to lay on the table a statement in English and Hindi correcting the answer to unstarred question 830 given in the Rajya Sabha on 18th December of 2018 regarding electoral bonds purchased. Thank you. Maniya Sudarshagan, Bharatiya Ganaraja ka sabse bada mandir hai, yah Sansad Bhavan apne 92 Swarnima varsh pura kar chuka hai. Vishwa ke sabse bada lokatantra ke is mandir ke bhavan se sabhi rajnitik nirnay diya jate hai. स्वतंत्रता के बाद से अब तक लोकतंत्र के बढ़ते स्वरूप ने देश की इस सबसे पवित्र और महान धरोहर का उत्तरदायित्व भी बढ़ाया है और इससे देश की अपेक्षाओं का विस्तार भी किया है। ऐसे में यह हम सबकी आकांक्षा है कि विश्व के सबसे बड़े गणतंत्र और सबसे विशाल लोकतंत्र का संसद भवन सबसे भव्य और सबसे आकर्षक बने और इसके लिए मैं देश के प्रधानमंत्री जी से, सरकार से, हम सबके ओर से आग्रह करना चाहता हूं कि भारत की आजादी के 75 वर्ष की 2022 तक पूरा होने पर नव भारत के उनके संकल्पों में संसद भवन का विस्तार और आधुनिकीकरण को भी सम्मिलित किया जाए। मैं सदन के सभी सदस्यों के तरफ से देश और सरकार को यह विश्वास दिलाता हूं, चाहता हूं कि संसद की पवित्रता और गरिमा का अक्षुण्ण रखा जाएगा। The sum and substance of this is because I don't know there was arrangement. The parliament has become pretty old building and you are seeing now and then some thing or other happening. So there has been a request by members since long. I was a minister of earlier as urban development minister also, parliamentary minister also. We met number of times to modernize the building with all the facilities which are comfortable for the members. So we will be appealing to the government to consider. After that, before taking a final decision, they will consult us also, Rajya Sabha as well as Lok Sabha, to
to make it more comfortable, more functional, and more useful for the members with all the modern facilities. That is the observation I have made for information. Honorable members, I have received a notice under 267 by Sri Ghulam Nabi Azad ji, leader of the opposition, and some other members also, Sri Ram Gopal Yadav ji Bihai, or Swisham, and then Sri Sanjay Singh, and Karita ji ka naam bhi tha pehle usme, but unhone istifa diya, istifa ko swikar kiya, to isliye wo to aayega nahi. To Elmar and Karim, I have gone through the subject. Subject is definitely important, but what I am suggesting is that I have received a letter from the Honorable Home Minister of India that they want to introduce an amendment bill in the House, Jammu Kashmir Reservation Second Amendment Bill, that we have already circulated also, and also have some more legislations government want to propose. So the subject is the same. So I suggest these issues can be raised during the discussion. As the chairman, I have waived the requirement of the rule of advance notice and then circulation beforehand and all. As the matter is very important and serious, I have decided to waive that rule according to the power given to the chair, power given to the chairman, and then I will be asking the minister to first introduce the bill, and then during the discussion, all the issues raised by LOP and others can be discussed at length, and I will be allowing them to give reasonable time also, particularly for the members who have raised the issue, because we don't have 0 hour, and we cannot entertain that, because this session is basically extended for completing the legislative business proposed by the government. You are all aware of it. So I call upon Sri Amit Shah to move for reposition. You are well aware of the rules. You raised a relevant point. It's important. Country is also taking note of the same, what is happening and all. It is the duty of the government to explain to the House. The Home Minister told me that he is going to explain it, and he says now itself he is going to explain it. Let us first hear him and let the bill also be moved, and then we discuss. Please, by Jay, we know. आप बैठ जाइए प्लीज कृपया आप बैठ जाइए मिस अमित शाह ऑनरेबल होम मिनिस्टर नथिंग एल्स विद दैट गॉड अदर देन होम मिनिस्टर नथिंग एल्स विद दैट गॉड सभापति महोदय शिवाजी प्लीज बैठिए रंगराजन प्लीज सिट डाउन मैं आज जो रिवाइज अपना बिजनेस का लिस्ट है उसके अंदर आपने मुझे व्यवस्था दी है Thank you.
ये नहीं चलेगा, ये पद्धति नहीं है, ये पद्धति नहीं, ये पद्धति नहीं, ये पद्धति तो अभी आपने सुना अमित शाह को, और बहुत बड़ा ऐलान यहां पर कर दिया गया है, आर्टिकल 370 को हटाने की सिफारिश की गई है अमित शाह की तरफ से, और ये कहा गया है कि अब कश्मीर में आर्टिकल 370 के जो सभी सेक्शंस हैं वो अब वहां पर लागू नहीं होंगे, एक्सेप्ट 370 एक के सिर्फ वहां पर लागू होगा, और इसके अलावा कोई भी खंड वहां पर अब लागू नहीं होगा। तो जोरदार हंगामा राज्यसभा में किया है अपोजिशन ने इस ऐलान के बाद, जम्मू कश्मीर में आर्टिकल 370 के सभी दफात नाफिस नहीं होंगे, ये कहा है अमित शाह ने। 370 को हटाने की सिफारिश अमित शाह ने पेश की है राज्यसभा में, तो बेहद बड़ा ऐलान यहां पर किया गया है, और सबको इंतजार था कि आखिर जम्मू कश्मीर में चल क्या रहा है, वहां पर हो क्या रहा है, और क्यों वहां पर एक्स्ट्रा फोर्स लगाई गई है, तमाम सवाल लोगों के जहन में थे, और इंतजार था कि आखिर कब अमित शाह राज्यसभा में आज बयान देंगे तमाम चीजों को लेकर। और हम आपको बताएं कि जम्मू कश्मीर में आर्टिकल 370 की सभी दफात नाफिज अब नहीं होंगी, एक्सेप्ट 370 एक के अलावा कोई भी वहां पर दफात नाफिज अब नहीं होंगी। ये बड़ा ऐलान अमित शाह ने जम्मू कश्मीर के हवाले से किया है, जम्मू कश्मीर में आर्टिकल 370 के सभी दफात अब नाफिज नहीं होंगी, तो बेहद बड़ा ऐलान ये अमित शाह की तरफ से, सबको बेसब्री से इंतजार था कि आखिर अमित शाह क्या कहते हैं। और इस बीच जब वहां पर 144 नाफिज है, 30,000 ज्यादा इजाफी फोर्स वहां पर तैनात की गई है, तमाम बड़े नेताओं को नजरबंद किया गया है, कर्फ्यू वहां पर लगाया गया है, मोबाइल इंटरनेट सर्विसेज वहां पर बंद कर दी गई हैं, इससे और ये कयास सराइयां लगातार हो रही थी कि आखिर वहां पर होने क्या जा रहा है, और तमाम तरह के अलग अलग स्पेकुलेशन किए जा रहे थे। और इस सबके बीच आज अमित शाह ने कैबिनेट की मीटिंग के बाद जब राज्यसभा में अपना बयान दिया, तो उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर में आर्टिकल 370 के सभी दफात अब नाफिज नहीं होंगे, सिर्फ 370 एक वहां पर नाफिज होगा, आर्टिकल 370 की दफा है 300 copies have been given. The LOP said they are also in favor of the bill. So let us dispose that bill, and after others are distributed, we can take up other bills also. Try to understand what I am saying. What you raise is the same thing I am saying. What has been there in the agenda? What is there in the agenda? It is there. It is very much in the agenda. It has been circulated. Think about reservation bill. We will take up only reservation bill. The faster resolution on reservation in Jammu Kashmir is circulated, okay? Not circulated? How can it? Parliament of the Minister. Sir, more than 33 times, this Rule 69 and 20B direction, they have been violated, sir. It is not first time that we are doing it. What for it was done? It was for the just punish what has become the party of Indira Gandhi. It was to continue the power it was done. That was the constitutional amendment. And that constitutional amendment, Srimati Indira Gandhi said that our constitution, the founder of the constitution has allowed time to time change it. And today, the historical blunder which was done by them, it is repaired and restructured by Narendra Modi. Government under the leadership of Sri Amit Shah.
your They have been circulated. And at the initial stage, we are discussing Jammu and Kashmir Reservation Bill. Along with that, I have introduced and we are discussing. Now, let that follow. Whether they are against the reservation, let that follow, sir. That's why I ask, I appeal to them to go to their seat and discuss the issue, sir. People's minority is there. This 370 is a historical blunder of the Congress Party and then Prime Minister Nehru. Now, Amit Shah ji is rectifying it. Please allow us for the discussion. This is not our own appeal, sir.
जम्मू कश्मीर सरकार ने एक प्रस्ताव किया है जिसको प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में देश के मंत्रिमंडल ने स्वीकार करके राष्ट्रपति महोदय का अनुमोदन किया है। महोदय, जम्मू कश्मीर की सरकार उनके प्रस्ताव पर इस मंत्रालय में विचार किया गया था और मंत्रिमंडल की सिफारिशों के आधार पर राष्ट्रपति ने जम्मू कश्मीर के अंदर ये सुधार करने के लिए संशोधन आदेश 2019 नामक एक मार्च 2019 को पारित किया था। अब संविधान में संशोधन आदेश प्रभावी बनाने के लिए इस उद्देश्य से जम्मू कश्मीर आरक्षण अधिनियम 2004 में संशोधन लाने की जरूरत है, क्योंकि राष्ट्रपति शासन के दौरान विधायी शक्तियां संसद के दोनों सदनों में निहित होती है। अतः जम्मू और कश्मीर आरक्षण अधिनियम 2004 को संशोधित करने के लिए संसद के द्वारा दोनों सदनों के द्वारा पारित किया जाना बहुत जरूरी है। तदनुसार जम्मू और कश्मीर के आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के 10% आरक्षण प्रदान करने के लिए भारत के संविधान के 103वें संशोधन को लागू किए जाने के प्रावधान के बारे में अर्थात जम्मू कश्मीर आरक्षण तीसरा संशोधन विधेयक 2019 ये सदन स्वीकार करे, ऐसे में सदन के सभी सदस्यों को फर्स्ट यू हियर मी व्हाट आई एम सेम मैं जो बोल रहा हूँ सुनिए। मैंने अनुमति दिया केवल मिस्टर वाई को प्लीज मैंने अनुमति दिया केवल आरक्षण के बारे में जो एलओपी ने कहा हमको भी आपत्ति नहीं है। जिसका कॉपी सर्कुलेट किया हाउस में रिजर्वेशन के बारे में कॉपी सर्कुलेट किया मंत्री जी ने इंट्रोड्यूस किया मैंने उनको चर्चा के लिए अनुमति दिया। बाकी जो तीन है वो अभी सर्कुलेट हो रहे सर्कुलेट होने के बाद वो प्रस्ताव रखेंगे बाद में चर्चा करेंगे। ये इसमें भी जहां सम्मति है उसके लिए भी तैयार है। हम लोग रिजर्वेशन के लिए भी पूरा देश में रिजर्वेशन है उसी रिजर्वेशन को जम्मू कश्मीर में एक्सटेंड करने के लिए आज सिवा आप अपना सीट में गए इफ यू वोट योर सीट आई वुड हैव अलाउड यू इवन नाउ प्लीज गो एनी बडी वॉन्ट टू स्पीक ऑन रिजर्वेशन रिजर्वेशन राम गोपाल जी रिजर्वेशन हाँ आफ्टर आफ्टर सिवा सिवा वॉन्ट टू रेज सम पॉइंट ऑफ ऑर्डर लेट हिम गो टू हिज सीट लेट हिम गो टू हिज सीट आई विल जस्ट अलाउ यू वन मिनट राम गोपाल जी वन मिनट लेट सिवा गो टू हिज सीट श्री राम गोपाल यादव में भी गिवन माइक सर्कुलेट हो चुका था सभापति महोदय ने इसकी परमिशन भी पहले इसलिए मैंने प्रस्तुत करा है। वैसे बाकी तीन होते ये नॉन एंड वो ऑटोमेटिक हो जाएगा 370 जाते ही होते ही ऑटोमेटिक कानून का हिस्सा बन जाएगा। परमिटेड यू यू हैव नॉट योर नंबर्स आर कमिंग एंड सिटिंग हियर हाउ कैन आई डू इट यू कांट हैव अ केक एंड ईट इट अगेन शिवा Mr. Shiva, you have raised a point of order. You want to hear my response?
मान है। सर, मैं कहना चाहता हूँ, श्री माननीय सदस्य श्री शिवा ने कहा कि ये पहली बार हो रहा है सदन में, ऐसे कभी हुआ नहीं है। मैं बताना चाहता हूँ साहब, 38 बार Please go to your seat. You are a doctor. मेरी बात समाप्त हो जाने दो, डॉक्टर बाद में उनको देंगे। डायरेक्ट मेरी बात समाप्त होकर आप बोलो। Let us try to understand the point of order raised by Derek Obel and also the point of order raised by Shiva. What? You just hear me now. You don't want to hear? You want to dictate? You want to dictate like this? You ask your members to come to their seats first. The point of order is the bill is not circulated. Discussion should not be there. I agree. But the reservation bill is already circulated. So let us first dispose the reservation bill. One. Secondly, now that all the bills are circulated, I will be asking the Home Minister to again introduce the bill. About the other three bills, you introduce again. Sabhapati Mahoday. भारत के राष्ट्र
अनुरूप जम्मू और कश्मीर राज्य की विधायी शक्तियां इस सदन में निहित होने एवं राष्ट्रपति द्वारा भारत के संविधान अनुच्छेद 3 के प्रावधान के अंतर्गत जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 2019 को सदन के सम्मुख विचार के लिए संदर्भित करने पर जम्मू कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 19 को स्वीकार करने का विचार व्यक्त करता है। सभापति महोदय, जम्मू कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 2019 पर विचार किया जाए ऐसा अनुरोध करता हूँ। You ask your people to go to seat. Otherwise, I will not give permission. Mr. Vaiko, Vaiko, what do you want to say, please? Mr. Vaiko, mic to be given to Mr. Vaiko. There is no emergency, only urgency. Try to understand this. Secondly, if you want to care to hear the chairman, once again I want to clarify, there seems to be confusion. Please hear me. Please hear me. What I want to say, then whatever you want to do. You don't want to hear, then I don't want to hear you also. Mr. Derek, you have to ask your members to sit in their seats. Then you can't create disorder and then ask point of order. How can these two things go together? So, for the sake of record, I want to say one thing. What I permitted the Home Minister is, first, to allow the reservation bill which has been circulated on Friday, which I have permitted. So, he has circulated today again and spoke about it. Agreed. Secondly, he started reading about other bills also, which were not circulated. That is a point of order raised by Siva and also partly by Ghulam Nabi Azadi. What I want to say is that after my office told me, Vaiko, Mr. Vaiko, you have to go to your seat. Mr. Vaiko, please go to your seat. You are an elderly man. I gave you an opportunity first time. Hey, secondly, after coming to know that this bills were not circulated, then I told the Home Minister after circulation to move them again. They are circulated. And Ram Gopal Yadavji also brought to my notice. Reservation, he said, no problem. But other bills, you have problem. हम आपको बता दें कि बहुत बड़ा ऐलान किया गया है, दफा 370 और 35A को जम्मू कश्मीर से हटा दिया गया है और अब लद्दाख जम्मू कश्मीर का हिस्सा नहीं होगा। जम्मू कश्मीर को लद्दाख से अलग कर दिया है और ये भी हम आपको बताएं कि जम्मू कश्मीर अब एक तरह से केंद्र शासित राज्य होगा। 35 है और 370 को वहां से हटा दिया गया है। 35 हम आपको यही बताते चलें कि दफा 370 का सिर्फ एक खंड यानी कि 370 एक ही अब जम्मू कश्मीर में लागू होगा और सदर जमहूरिया ने भी इसको मंजूरी दे दी है। कश्मीर के अब दो टुकड़े होंगे, एक लद्दाख जम्मू कश्मीर से अलग हो जाएगा और वो अलग केंद्र शासित राज्य होगा।
जम्मू कश्मीर अब दो हिस्सों में तकसीम हो गया है। लद्दाख जम्मू कश्मीर का अब हिस्सा नहीं है, वो अलग स्टेट बनाया गया है और वो भी केंद्र शासित मरकज शासित जो है वो राज्य होगा। और 35A को हटा दिया गया है जम्मू कश्मीर से, और दफा 370 का भी सिर्फ एक ही खंड उसमें बाकी रहेगा, बाकी को हटा दिया गया है। तो जम्मू कश्मीर को मरकज के जेर इंतजाम का दर्जा बना दिया गया है, यानी कि अब तमाम नियम कानून जो पूरे हिंदुस्तान में लागू होते हैं वही तमाम नियम कानून अब जम्मू कश्मीर में भी नाफिज होंगे। क्योंकि अगर 35 ए और दफा 370 की हम बात करें तो जम्मू कश्मीर को खास दर्जा देता है, स्पेशल स्टेटस वो देता था, वो स्टेटस अब जम्मू कश्मीर का हिस्सा नहीं रहा है और उसको हटा दिया गया है। 35 ए और 370 को वहां से हटा दिया गया है और जम्मू कश्मीर को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया गया है। लद्दाख जम्मू कश्मीर से अलग कर दिया गया है, लद्दाख अब जम्मू कश्मीर का हिस्सा नहीं रहेगा और उसको एक अलग स्टेट बना दिया गया है और जम्मू कश्मीर अब मरकज के जेरे इंतजाम का दर्जा है। तो जम्मू कश्मीर को मरकज के जेरे इंतजाम का दर्जा मिल गया है और वो तमाम नियम कानून वही सब अब जम्मू कश्मीर में लागू होंगे जो पूरे मुल्क में नाफिज रहते हैं, वही तमाम वहां पर नाफिज रहेंगे। प्लीज हैव पेशेंस प्लीज। मारे भाई चेयरमैन सर, आपको क्या हो रहा है? माननीय चेयरमैन सर, सबसे पहले मैं ये बताना चाहता हूं कि एक ऐतिहासिक आर्टिकल 370 जिसके द्वारा जम्मू कश्मीर स्टेट को देश के साथ जोड़ा गया था और 70 साल में लाखों लोगों ने कुर्बानियां दी हैं, हजारों सिक्योरिटी फोर्सेस, आर्मी के, पैरामिलिट्री फोर्सेस के, पुलिस के लोगों ने कुर्बानियां दी हैं, अपने जीवन का बलिदान दिया है। हजारों पॉलिटिशियन में मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज ने अपने लीडर खो दिए हैं, अपने वर्कर्स खो दिए हैं, हजारों बल्कि लाखों अगर 47 से ले लें सिविलियंस कुर्बान हो गए हैं। जम्मू कश्मीर को हिंदुस्तान के साथ रखने के लिए बड़ी कुर्बानी के साथ हो, यह पहली दफा अटेम्प्ट नहीं हुई, लेकिन जब जब भी इस तरह की अटेम्प्ट हुई कश्मीर के अवाम, जम्मू कश्मीर के अवाम, लद्दाख के अवाम हिंदुस्तान के साथ खड़े रहे, हर वक्त खड़े रहे, दुख दर्द में खड़े रहे। ये सत्य है, कुछ लोग थे वहां हैं और 47 जो एक्सेशन के खिलाफ लेके something historical has happened. Is not ordinary day-to-day functioning of the bills and passes. So far, Confined to the issue. Nothing shall go on record.
Not the on record about charges. He pay his bank loan. No, you can't insert number like that. They cannot. You cannot make false allegation going to the top of the BJP. They're not loot. Your own members also. Earlier they are making loot. If you want to say something, say it. Otherwise, it will not go on record. Even what the BJP is saying also is not go on record. Sir, I strongly condemn the act of two or three members of the parliament, none from my party, and none from us, those who are sitting here. We stand by the Constitution of India. Aam Hindustan ke Suvidhan ki raksha के लिए अपने जान की बाजी लगा देंगे लेकिन हम कंडम करते हैं उस एक्ट को जिसके द्वारा प्लीज शो यू शट अप मिस्टर भाई को सो हम उसको उस एक्ट को कंडम करते हैं जो हिंदुस्तान के संविधान को जलाते हैं या right. जलाया नहीं right. या उसको फाड़ते हैं लेकिन आज बीजेपी ने इसी संविधान का मर्डर भी किया डेमोक्रेसी का मर्डर जिस संविधान के द्वारा जिस आर्टिकल 370 के द्वारा हमने हिंदुस्तान दिया आज उसी संविधान और अजी लोकतंत्र को मोदी सरकार ने खुशियां उड़ा दी इसीलिए हम दोबारा प्रोटेस्ट चलो माननीय सभापति महोदय गुलाम नबी साहब ने कहा कि धारा 370 ऐतिहासिक है मैं इसके विवाद में जाना नहीं चाहता मगर मैं जो बिल लेकर आया हूँ वो भी ऐतिहासिक है इतिहास बनाने वाला बिल 370 के कारण जम्मू कश्मीर के आवाम आज गुर्बत में जी रहे हैं गरीबी में जी रहे हैं उनको रिजर्वेशन का फायदा नहीं मिलता वहां की महिलाओं के साथ अन्याय हो रहा है वहां के दलित माननीय सभापति महोदय ये सत्य नहीं है महाराजा हरि सिंह द्वारा 27 अक्टूबर 1947 को इस जम्मू और कश्मीर साइन किया गया मैं फिर से इसी टाइम बचाता हूँ 27 अक्टूबर 1947 को और धारा 370 1949 में आई जम्मू कश्मीर छूटने के बाद जम्मू कश्मीर को भारत के साथ धारा 370 ने जोड़ा है हकीकत यह है कि जम्मू कश्मीर को धारा 370 ने कभी भारत के साथ एक रस्त नहीं होने और मैं सदन को विश्वास दिलाना चाहता हूं अगर गुलाम नबी आजाद साहब कहते हैं कि यह गैर संवैधानिक तरीका है तो वाद विवाद करे शोर शराबा न करे संविधान वो कहना चाहते हैं इसके अंतर्गत चर्चा करने के लिए मैं तैयार हूं संविधान जब बना तब से धारा 370 को अस्थाई माना गया क्यों अस्थाई माना गया अस्थाई इसलिए माना गया माननीय अध्यक्ष जी क्योंकि कभी न कभी इसको हटना था बहुत पहले हटना था मगर किसी में राजनीतिक इच्छा शक्ति नहीं थी दृढ़ राजनीतिक इच्छा शक्ति का अभाव था वोट बैंक की पॉलिटिक्स करनी थी इसके आधार पर वोट बैंक बनानी थी हमें ना वोट बैंक बनानी है ना हमारे पास राजनीतिक इच्छा शक्ति का अभाव है नरेंद्र मोदी जी दृढ़ राजनीतिक इच्छा शक्ति की कमी है इसलिए आज कैबिनेट ने इस प्रस्ताव को पारित किया है सभापति महोदय मैं आपके माध्यम से सभी विपक्ष के लोगों को कहना चाहता हूं
कि कृपया इस पर चर्चा करिए। देश जानना चाहता है कि इतने समय धारा 370 क्यों चालू रही। देश जानना चाहता है इतने समय कश्मीर के अंदर भ्रष्टाचार क्यों हुआ। देश जानना चाहता है कश्मीर के दलितों को रिजर्वेशन का फायदा क्यों नहीं मिला। देश जानना चाहता है कश्मीर के ट्राइबल को पॉलिटिकल रिजर्वेशन क्यों नहीं मिला। देश जानना चाहता है 33A के तहत कश्मीर की माताओं बहनों को अपने बच्चों को कश्मीरी कहलाने का अधिकार क्यों नहीं मिला। देश जानना चाहता है सभापति महोदय सबसे ज्यादा पैसा कश्मीर के अंदर गया, फिर भी कश्मीर का लोग आज गरीब क्यों है वो देश जानना चाहता है। मैं आपके माध्यम से अपील करता हूं विपक्ष के सभी सभासदों को कृपया चर्चा करिए। आप आपके तर्क में बेखौफ रख सकते हैं, शौक से रख सकते हैं। मैं हर एक तर्क का जवाब दूंगा और मैं दृढ़ मान्यता के साथ आया हूं कि धारा 370 हटाने में एक सेकंड भी देरी नहीं करनी चाहिए। Participate in the debate. Now the debate is open on all four issues, but voting will be separate. Voting will be separate. I want to participate. Rangupal, you want to speak? Sri Satish Chandra Mishra. Please, others go to your seats. Manoji, aap apna jagah pe. Please. Jammu Kashmir. You can. One second. You can. Anyone can effectively counter the government. You can oppose. You can protest. You can vote against the bill also. हमारी पार्टी पूरी तरीके से समर्थन करती है और हम चाहते हैं कि ये बिल पास होना चाहिए और 370 पे और उस पे जो दूसरा बिल है उस पे हमारी पार्टी कोई विरोध नहीं कर रही। थैंक यू। नाउ श्री सतीश चंद्र मिश्रा हैज स्पोकन। नाउ श्री प्रोफेसर